1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000, 2100, 2200, 2300, 2300 रुपये, 2300 रुपये माल भारी बड़ा 2300 रुपये करो जी 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 900 रुपये 1000 रुपये 1100 1200 1300 1400 1400 रुपये 1400 रुपये 1400 रुपये करो बाबू देवल बोलो 100 100 150 रुपये 200 रुपये 250 रुपये 250 रुपये 250 रुपये 250 रुपये करो जी बोलो 100 200 200 200 300 300 300 400 400 रुपये करो मजीना बोलो 100 रुपये 100 रुपये 100 रुपये करो गंगू भाई 900 रुपये 900 रुपये 900 रुपये 900 बोलो 1500 रुपये 2000 रुपये 2100 2200 2300 2400 2500 2600 2600 रुपये 2600 रुपये 2600 रुपये यानी 2600 रुपये 2600 रुपये संग्रह हुआ बोलो ये बोलो बोलो 1200 रुपये 1200 रुपये 1300 रुपये 1400 रुपये 1400 रुपये 1400 रुपये माल भारी 1400 रुपये 1400 रुपये जाने 1400 रुपये 1400 बोलो 100 200 300 400 500 600 700 800 900 1000 रुपये करो जी भैया बोलो 100 200 200 रुपये 200 रुपये 300 रुपये 300 रुपये 400 रुपये करो शोभा 600 रुपये 600 रुपये बड़े बड़े लोग पुजारी 600 रुपये ये नहीं से यहाँ पर मैं अच्छा ये अच्छा वो 500 रुपये करो जी 500 600 700 800 900 1000 1100 1200 रुपये करो मलिक बोलो 200 300 400 500 600 700 800 900 900 रुपये 900 रुपये और तेरे से 900 रुपये 900 रुपये 900 रुपये 900 रुपये 1000 रुपये 1000 रुपये करो बोलो ये बोलो बोलो 500 600 700 800 900 1000 1000 रुपये 1000 रुपये 1000 रुपये करो जी रवि कितने कार्ड रखने का 200 300 400 400 400 600 रुपये 600 रुपये करो जी 200 रुपये 250 रुपये 250 रुपये करो जी किसे हो सिंगल है बोलो 200 300 400 400 400 रुपये 400 400 सिंगल सिंगल बोलो 100 200 200 रुपये 300 रुपये 300 रुपये 300 रुपये 350 रुपये 400 रुपये 400 रुपये 450 रुपये 450 रुपये करो जी बोलो 1000 रुपये 1100 1200 1300 1400 1500 1500 रुपये करो जी बोलो ये दो बोलो बोलो 500 रुपये 600 रुपये 700 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 900 रुपये 900 रुपये 1000 रुपये 1100 रुपये करो वो एक करो बोलो 500 600 700 700 रुपये करो क्या भाई
बोलो 200 300 300 300 400 500 500 500 600 600 रुपए 600 रुपए 700 रुपए 700 रुपए करो जी भैया ना बोलो 200 रुपए 300 रुपए 400 रुपए 500 रुपए 600 रुपए 600 रुपए करो